कंपनी वाले काम पे नहीं रखेंगे। ये हकीकत है रुद्रपुर के सिडकुल की। अत्याचार नहीं चलेगा। नेता नहीं सुनते हैं गरीबों की, नेता किसी की नहीं सुनते। क्या क्या समस्याएं हैं आपके गाँव में? तो रोड नहीं है, कोई हॉस्पिटल कोई सुविधा नहीं है। यहाँ विकास नहीं हुआ रोड का। 20 साल 25 साल हो गया। 25 साल से भी 25 साल बेकार रोड नहीं हुआ। नमस्कार दोस्तों, अनसुनी आवाज जनता की आवाज है। दबे कुचले मसलों को जो आवाज कहीं दफन हो रही है, जो मुद्दे मीडिया में हाईलाइट नहीं हो पाते हैं, उन मसलों को उजागर करने का काम अनसुनी आवाज करती है। आपसे गुजारिश है कि अनसुनी आवाज की इस मुहिम में आप भी शामिल हों। स्क्रीन पर जो मोबाइल नंबर आपके पास आ रहा है उस पर आप हमको सूचित कीजिए। आपके आसपास इर्द गिर्द अगर कोई भी समस्या है और उस पर शासन प्रशासन या मीडिया का ध्यान नहीं है तो आप ऐसे मसलों को अनसुनी आवाज तक जरूर पहुंचाइए। हम जनता की आवाज उठाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। स्थानीय मुद्दों को राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में रखना ही अनसुनी आवाज का मकसद है। यदि आपके इर्द गिर्द कोई समस्या है, ज्वलंतशील मामला है और बहुत जरूरी है कि वो जनता और शासन प्रशासन के सामने आना चाहिए, तो तत्काल आप उसकी एक वीडियो बनाइए और उस वीडियो को आप हमारे दिए हुए फ़ोन नंबर पर भेज दीजिए। हम उसको जनता के हित में अनसुनी आवाज पर जरूर प्रसारित करेंगे। अनसुनी आवाज के फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिए। आप हमको यूट्यूब पे भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।